एक सुंदर गांव में गाय, बिल्ली और बंदर तीन अच्छे दोस्त रहते थे। एक दिन वे जंगल की सैर पर निकले। रास्ते में उन्हें झाड़ियों के पास एक घायल खरगोश मिला। गाय ने प्यार से चाटा, बंदर पत्ते लाया और बिल्ली ने पट्टी लगाई। खरगोश मुस्कराया और हाथ हिलाकर धन्यवाद कहा। तीनों दोस्त खुश होकर गांव लौटे। अंतिम पंक्ति थोड़ा भावपूर्ण। सच्ची दोस्ती हर दर्द को ठीक कर देती है।